मैं अपने मियाँ से बात कर। वो तो नहीं बात कर रहा शो में तुमसे, जब भी आता है ये क्या तरीका हुआ। अब देख, लेकिन अच्छा खेल यार इन दोनों का मैच देखने आएंगे हम लोग। हैं। हाँ। भाई मैं चारों कप्तानों को इनवाइट करता हूँ, अगर आप लोगों ने कोई इंटरेस्टिंग मैच देखना है तो आप लोग उस दिन आ सकते हैं जिस दिन शोएब और सना का मैच है। हम आपको वैसे ओपन इनविटेशन दे रहे हैं, आप आ सकते हैं, आप आ सकते हैं। बहुत बड़ा अच्छा भाई, मैच है, मैं जीत रही हूँ, पहले बता रही हूँ। सोच समझ के